सब्सक्राइब करें वर्षास किचन चैनल को, दबाइए इस घंटे के बटन को हमारी रेसिपी सबसे पहले देखने के लिए। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू वर्षास किचन। आज मैं बनाऊंगी झाग वाली कॉफी, बिल्कुल मार्केट जैसी, बहुत ही क्रीमी और टेस्टी बनेगी। देखिए अभी से हमारी कॉफी कितनी अच्छी लग रही है, तो आज मैं आपको इसको बनाना बताऊंगी। तो आइए शुरू करते हैं झाग वाली कॉफी बनाना। और कॉफी बनाने के लिए हमें चाहिए आधा लीटर दूध, ये 4 से 5 लोगों के लिए है। और 6 से 7 चम्मच चाहिए हमें चीनी और थोड़ा सा पानी, और 1 चम्मच कोको पाउडर जिससे हम कॉफ़ी को गार्निश करेंगे, और 2 से 2.5 चम्मच चाहिए हमें कॉफ़ी पाउडर। आप किसी भी ब्रांड का ले सकते हो। सबसे पहले हम 5 से 6 चम्मच इसमें चीनी डाल देंगे बाउल में। अब इसमें डालेंगे कॉफ़ी पाउडर। अब इसमें 1-1 चम्मच पानी डालकर इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। कॉफ़ी और चीनी को आप अच्छे से फेंटते रहें जब तक इसके क्रिस्टल खत्म ना हो जाए और ये कॉफ़ी का कलर लाइट ना हो जाए। जब आपको लगे हमारी कॉफ़ी थोड़ी फेंटने में दिक्कत कर रही है तो थोड़ा सा पानी और ऐड कर लें और इसे इसी तरह से चलाते रहें। कॉफ़ी को आप जब तक फेंटें जब तक ये जस्ट डबल ना हो जाए और एकदम फ्लफी और क्रीमी ना दिखे, जिससे हमारी कॉफ़ी बहुत ही अच्छी और झाग वाली बनेगी। देखिए कॉफ़ी हमारी अच्छे से फिट चुकी है और ये क्वांटिटी में जस्ट डबल हो चुकी है। तो अब हम अपना दूध भी गैस पे गर्म करने के लिए रख देते हैं। दूध को अच्छे से उबलने देते हैं। देखिए दूध हमारा अच्छे से उबलने लगा है, तो इसको गैस को थोड़ा सा कम कर देते हैं और कॉफ़ी सर्व करना स्टार्ट करते हैं। इसमें हम 2 चम्मच कॉफ़ी डाल देंगे जो हमने अच्छे से फेंट के रखी है। देखिए दूध अच्छे से उबल गया है, इसे एक बार चला देते हैं और इसे हम कप में डालेंगे। अब हम कप में दूध डालेंगे और दूध को हमेशा ऊपर से ही डालें जिससे हमारी कॉफ़ी में अच्छे से झाग बन सके। देखिए इस तरह से इसमें भी डाल देते हैं और कॉफ़ी को एक बार चला देंगे। इसे एक बार चला देते हैं, इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और कोको पाउडर से इसे गार्निश कर देंगे। ये देखिए हमने पेपर लिया है, इसको हमने हार्ट के शेप का कट कर लिया है, इससे हम कॉफ़ी को गार्निश करेंगे। इस पेपर को हटा देते हैं और देखिए गर्मा गर्म हमारी कॉफ़ी तैयार है। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। थैंक यू।